मैं गिरीश गोयल लीव्स इंटरनेशनल में जेवू की 2 मशीनें 3 सालों से बरत रहा हूँ। मुझे कोई सर्विस की क्वालिटी की कोई कंप्लेंट नहीं आई। जो इन्होंने मशीन बेचते हुए लिख के दिया था, मशीन की परफॉर्मेंस बिल्कुल सही आ रही है। 95-96% मैं इनको नंबर दूँगा। थैंक यू।